चेनसो मैन की एंडिंग बहुत ज्यादा गंदी है। ये मेरे साथ साथ लाखों लोग बोल रहे हैं। ये बोलने से पहले कि चेनसो मैन की एंडिंग बहुत ज्यादा गंदी है, हमें समझना होगा कि आखिर एंडिंग में हुआ क्या है। ये तो कुछ नहीं है, इसका मेन रीजन तो लास्ट के 2 से 3 मोमेंट में पता चलेगा। स्टोरी के एंड में एक इंसेन मोमेंट आता है जब एक पावरफुल डेविल डेंजी को खा जाता है, और यही वो पॉइंट है जहां सब कुछ शिफ्ट हो जाता है। पोचीता जो हमेशा डेंजी के साथ था सडनली रियलाइज करता है कि वो उसका सेवियर नहीं था, वो उसकी सफरिंग का रीजन था। सोचो, डेंजी की पूरी लाइफ दर्द, लॉस, लोनलीनेस, उसने कभी कुछ पाया ही नहीं, सिर्फ खोया। और ये सब देख के पोचीता ब्रेक हो जाता है। फिर वो एक डिसीजन लेता है जो कि सब कुछ चेंज कर देगा। वो डेंजी को गुड बाय बोलता है और खुद का ही दिल खा जाता है। हाँ, पोचीता अपनी एग्जिस्टेंस को ही खत्म कर देता है, कंप्लीटली इरेज। अब यहाँ से आता है स्टोरी का टर्निंग पॉइंट। पोचीता के खुद को मिटाने के बाद दुनिया रीसेट हो जाती है। अचानक से डेंजी एक नॉर्मल लाइफ जी रहा है, नो चेनसो मैन, नो ट्रोमा, बस एक सिंपल लाइफ। और सबसे बड़ा शौक, पावर वापस आ चुकी है, वो भी जिंदा। ऐसा ने कभी बक्की को मारा ही नहीं था, मतलब जो कुछ भी हुआ वो जैसे हुआ ही नहीं। एवरीथिंग बिकम्स परफेक्ट। और यही चीज फैंस को तोड़ देती है, क्योंकि चेनसो मैन हमेशा ब्रूटैलिटी के लिए जाना जाता था, जहां हर एक्शन का कॉन्सिक्वेंस होता था। बट अब यहाँ सब कुछ इरेज हो चुका है। इट फील्स लेस लाइक एन एंडिंग और ज्यादा एक ड्रीम। और इसी वजह से फैंस ऑथर को बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म दे रहे हैं, क्योंकि फैंस की दिक्कत ही यही है। पहली बात तो रीसेट ही मार दिया, जो कुछ भी हुआ चेनसो मैन ने वो सब कभी एग्जिस्ट ही नहीं करता था। सेकंड, पावर का कमबैक हो गया विदाउट एक्सप्लेनेशन। तीसरा, ऐसा और यूरी का आर्क बिल्कुल इनकम्प्लीट। और सबसे इंपॉर्टेंट, किसाबे जो कि मेजर कैरेक्टर था उसको एक बार भी नहीं दिखाया। और ऑनेस्टली बताऊं तो ऐसा लगता है कि एंडिंग को बहुत जल्दी बनाया गया है, जैसे फुजीमोटो पर प्रेशर हो मांगा जल्दी खत्म करने का। तो अब सवाल यही है, क्या ये एंडिंग वर्थ इट थी? अकॉर्डिंग टू मी तो नहीं, क्योंकि जिसलिए हम इस मांगा को पढ़ रहे थे, पोचीता और डेंजी की ट्रू स्टोरी और वो ब्रूटैलिटी वाले सीन्स के लिए, हाँ डेंजी का ड्रीम भी एक मेजर रीजन था, बट एनीवेज गलत एंडिंग करी है। एंडिंग इज नॉट वर्थ इट। मेरा ओपिनियन अलग है, अब तुम्हारी बारी है, तुम डिसाइड करो क्या ये एंडिंग वर्थ इट थी या फिर नहीं। एंड लेट मी नो इन कमेंट सेक्शन। वीडियो को लाइक करो, चैनल पे नहीं हो तो वीडियोस देखो, मजे करो, एंड मिलते हैं अगली वाली वीडियो में।